أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. صدق الله مولانا العظيم. برادران اسلام، آج سے 1450 سال پہلے جب میرے اور آپ کے آقا اللہ کے پیارے نبی اس کائنات کے خلاصہ سرور انبیاء
امام الاولین والآخرین سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمتقین امام الانبیاء والمرسلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اس وقت میں انسانیت کے کیا حالات تھے آپ نے بار بار سنے اور پڑھے انسانیت اس آخری موڑ پر پہنچ چکی تھی جس کے بعد ہلاکت کے سوا اب کچھ نہیں تھا تباہی کے دہانے پر تھی آپ نے کس طرح محنت فرمائی کیسی مشقت برداشت کی کیسی پریشانی برداشت کی اور ڈوبتی ہوئی انسانیت کو سہارا دیا پھر انسان اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہوا پھر انسان کو اپنی منزل ملی لیکن ایک عرصہ تک مکہ کے مشرکین جہاں آپ کی پیدائش ہوئی جہاں سے آپ نے کام کی ابتدا کی جہاں پر قرآن کریم کا نزول ہوا وہ گم گو اور اس پریشانی اس کیفیت میں تھے کہ ٹھیک ہے آپ بہت اچھا کام لے کر آئے ہیں لیکن کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو کام آپ لے کر آئے ہیں بس وہی نجات کا ذریعہ ہو اور اس کے سوا جو کچھ ہے وہ سب کا سب بربادی اور تباہی کا ذریعہ بن جائے ہم جو کچھ کر رہے ہیں اس کرنے کے باوجود ہم ناکام ہوں ہم خائب و خاسر ہو جائیں اور آخرت میں ناکام ہوں جہنم کے مستحق بن جائیں اور کامیابی کے لیے بس یہی ایک زینہ رہ جائے یہ ضروری نہیں ہے قرآن کریم نے مختلف موقعوں پر اس کا جواب دیا ایک جواب یہ دیا مکی سورت ہے جواب دیا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق ہم کچھ ایسی نشانیاں دکھائیں گے ایسے کچھ حالات رونما کریں گے انہ الحق لوگوں کو یقین ہو جائے گا کہ یہی دین سچا ہے ان نشانیوں میں سے چند کی طرف جو قرآن کریم نے اشارہ کیا میں آپ کی توجہ دلاؤں مکی سورت ہے سورہ رعد اس میں فرمایا مکہ کے مشرکین آپس میں میٹنگیں کرتے تھے مشورے کرتے تھے کہ چند دن کی بات ہے آخر یہ دین ختم ہو جائے گا کون اس کو یاد رکھے گا بس کچھ لوگ جڑے ہیں انتظار کرو جب یہ مر جائیں گے تو کوئی ان کو نہیں یاد رکھے گا قرآن کریم نے عجیب بات کہی اولم یروا اننا ناتی الارض ننقصها من اطرافها افهم الغالبون کیا ان کو لگتا نہیں کہ ہم چاروں طرف سے زمین کو سمیٹ رہے ہیں یا ہم کریت رہے ہیں زمین کو ان کے پاؤں کے نیچے کی زمین سرد رہی ہے افہم الغالبون کیا اس کے باوجود بھی وہ غالب آ جائیں گے مفسرین پریشان ہوئے کہ مکہ میں تو ابھی کوئی اسلامی نظام وجود میں آیا ہی نہیں تھا کوئی فتوی شکست کے حالات نہیں بنے تھے تو پھر یہ کیسے کہا گیا کہ ہم ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین کھینچ رہے ہیں کریت رہے ہیں تب تو کچھ ایسے حالات بنے نہیں تھے جواب ملا اس وقت میں جو محنت ہو رہی تھی خاموش محنت کچھ ایسے نتائج برآمد ہو رہے تھے جس نتائج کو دیکھ کر کے دور رس نگاہیں دور دیکھنے والے لوگ سمجھ سکتے تھے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھ رہا ہے ہر صبح ایک نیا پیغام لے کر آتی تھی ایک آدمی کل تک جو قسمیں کھاتا تھا کہ میرا پردادا اگر کلمہ پڑھ لے ایمان لے آئے تو میں مان سکتا ہوں شاید ایسا ہوگا مگر میرا پڑپوتا ایسا نہیں ہوگا قسمیں کھاتے تھے اور وہ کہتے تھے ہو ہی نہیں سکتا ہے زمین بدلے آسمان بدلے مگر ہم نہیں بدل سکتے ہیں مگر دوسرے دن کی جو صبح ہوتی تھی پروردگار ان کے بچوں کو جوڑ دیتا تھا آپ حیران ہوں گے اس کائنات کا سب سے بڑا بدبخت اگر کسی شخص کو کہا جا سکتا ہے تو وہ شخص ہے جس نے اللہ کے پیارے محبوب نبیوں کے سردار خلاصہ کائنات حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس اور مطہر سر کے اوپر جس سر کی آسمانوں پر قسمیں کھائی جائیں جس سر کے لیے آپ فرمائیں کہ مجھے کمبلی اڑا میں سو جاؤں پروردگار کو یہ کیفیت اتنی پسند آئے کہ اسی نام سے آپ کو پکارا جائے اے ایھا المدثر اے ایھا المزمل آپ کا وہ مقدس چہرہ
जिसकी आसमानों पर कसम खाई जाए, आपकी उम्र की कसम खाई जाए, और आपका सरे मुबारक के बाद क्या आपके नबूवत वाले कदम जहां लगे उस खाक की भी कसम खाई जाए, और उस खाक से भी आगे बढ़ जाइए आपके खादिमों के घोड़ों की टापे जहां लगती हैं और उससे जो गर्द उठती है, कुरान करीम उस गर्द की कसम खाता है। ये आपका मर्तबा और आपका मकाम अल्लाह के यहाँ है, लेकिन आप सर सजदे में रखते हैं और एक आदमी मरे हुए ऊंट की ओजड़ी लाकर आपके सर पर रख देता है और आप सरे मुबारक नहीं उठा पाते हैं। घर से हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा दौड़कर आती हैं और धक्का देकर उस ओजड़ी को आपके सर से नीचे उतारती हैं। कोई सोच सकता था कि इस शख्स के घर से भी कोई ईमान लाएगा? इतना बड़ा बदबख्त अबू जहल ये काम नहीं कर सका, उतबा नहीं कर सका, शेबा नहीं कर सका, वलीद नहीं कर सका, अबू लहब नहीं कर सका। अबू जहल ने मशवरा जरूर पेश किया मगर उसने ये काम नहीं किया। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए, तारीख अपने को दोहराती है, एक अजीब वाक्य पेश आया तारीख में। सुलह हुदैबिया का एक वाक्य आपने सुना होगा कि आप उमरा के लिए तशरीफ लाए, मक्का वालों ने आपका रास्ता रोक दिया, आखिरी एग्रीमेंट हुआ जिसके ऊपर यह तय हुआ कि आप आइंदा साल तशरीफ लाएंगे। उस एग्रीमेंट में मक्का वालों ने यह भी तय करवाया कि अगर मक्का का कोई आदमी ईमान कबूल करके मदीना जाएगा तो मदीना वाले मजबूर होंगे इसको वापस करने पर, लेकिन अगर मदीना से कोई आएगा तो हम उसको मक्का वापस मदीना नहीं जाने देंगे, और मदीना वाले उसको वापस आने का मुतालबा भी नहीं कर सकते हैं। कैसा जालिमाना फैसला था, लेकिन हालात ऐसे थे, अल्लाह का हुक्म था, ईमान वालों ने इस फैसले को मान लिया। जब ये एग्रीमेंट मुकम्मल हो गया और मुसलमानों का ईमान वालों का काफिला सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में वापस पलटा तो कुछ ख़वातीन आ गई ईमान कबूल करके कि हम तुम्हारी ईमानी बहनें हैं, हमें साथ आने दिया जाए। सहाबाए किराम जो भाई शोर कैसा है, सहाबाए किराम जो पहले से इस एग्रीमेंट पर परेशान थे उनको बड़ी तशवीश हुई कि ये हमारी ईमानी बहनें हैं, ईमान कबूल करके आई हैं, तो क्या हम मजबूर होंगे इनको वापस करने पर? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, आपने फरमाया नहीं वापस की जाएंगी। सहाबा परेशान हुए कि आपने तो वाहिदे की पासदारी का इतना सख्त हुक्म दिया, आपने फरमाया जो वादा पूरा न करे उसके ईमान का कोई एतबार नहीं, आप कैसे कर सकते हैं वादा खिलाफ? आपने फरमाया नहीं वापस किया जाएगा। मक्का के मुशरिकीन का एक वफद आ गया और अम्र इब्ने सुहैल वो शख्स भी आ गया जिसने इस वायदे के ऊपर मुशरिकीन की तरफ से दस्तखत किए थे, वो भी आया। उसने कहा जनाब दस्तखत हो चुके हैं, तय हुआ कि आप यहाँ से किसी को नहीं आने देंगे, ये क्यों जा रही है औरतें आपके साथ? आपने फरमाया ये जाएंगे। उसने कहा कैसे जाएंगे? आपने फरमाया कागज लाओ। कागज लाया गया तो अल्लाह की तरफ से एक निजाम उसके अंदर ये लिखा हुआ था, इनकान रजुल मिन अहली मक्का, अगर मक्का का कोई मर्द मदीना जाएगा तो मदीना वाले वापस करने पर मजबूर होंगे। आपने फरमाया ये मर्द है कि औरतें हैं? कागज में तो मर्द लिखा गया है। वो मजबूर हो गए, उनका ये मुश्किल है, मानना पड़ेगा। आपको मालूम है ये जो खवातीन जा रही थी इनकी क्यादत कौन कर रही थी? इनकी क्यादत करने वाली उकबा इब्ने मुईद की बेटी थी जिसने आपकी गर्दन के ऊपर मरे हुए ऊंट की ओजड़ी डाली थी। उकबा इब्ने मुईद की बेटी, कोई सोच सकता था ईमान लाएगी? ये वो निशानियां थी। एक और निशानी की तरफ इशारा करूं, कुरान करीम ने इशारा किया हम आपको निशानियां दिखाएंगे, और एक निशानी जो मैंने खुतबे में पढ़ करके सुनाई, फरमाया ये हमारा कलाम है, अल्लाह का दावा है कि ये मेरा कलाम है, कोई इंसान नहीं बना सकता है, इसकी दलील क्या है कि ये अल्लाह का कलाम है? बहुत दलाइल दिए गए, एक दलील दी गई इसकी, फरमाया ये किताब खुद बताएगी कि मैं अल्लाह ही का कलाम हूं, इसका एक एक लफ्ज बताएगा कि मैं अल्लाह का कलाम हूं।
जो शख्स इसको पढ़ेगा वो ये कहने पर मजबूर हो जाएगा कि ये अल्लाह ही का कलाम है, कोई शख्स इसको नहीं पढ़ सकता है, कोई शख्स इसको नहीं बना सकता है। और मैं ज्यादा वक्त आपका नहीं लूंगा, एक अजीब बात, आप अपने पास नोट करें, खुद पढ़ें और उन भाइयों तक भी ये बात पहुंचाए जिनको इस किताब को भी पढ़ने की तौफीक ना हुई हो। हर किताब का ये मुतालबा है कि मुझे पढ़ा जाए, दूसरी को ना पढ़ा जाए। कुरान करीम ने ये मुतालबा नहीं किया, कुरान करीम ने ये शिकायत की कि लोगों से ये शिकवा नहीं कि वो मानते क्यों नहीं कुरान को, लोगों से ये शिकवा है कि वो कुरान करीम को पढ़ते क्यों नहीं। लोगों ने तो इस कुरान को पढ़ने के बगैर ही कह दिया कि ये झूठा है। फरमाया अगर एक मर्तबा इसको पढ़ लेते, एक मर्तबा इसको गौर से समझने की कोशिश करते, उसके बाद उनको फैसला करने का हक था, लेकिन जो पढ़ लेगा कुरान करीम उसको वापस नहीं जाने देगा। इसके अंदर ये ताकत है कि ये खींच लेता है, जिन उसको सुनते हैं तो ये जिन्नात को खींच लेता है, इंसान को क्यों नहीं खींचेगा। एक निशान है, कुरान करीम ने पहले दिन से एक दावा किया कि ये दीन अल्लाह का दीन है और इसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने लिया है और अल्लाह अपनी तरफ से गैबी तरीके से इसकी हिफाजत करेगा, इसकी तालीम की हिफाजत करेगा, किताब की हिफाजत करेगा, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक अदा की हिफाजत करेगा, एक एक तरीके की हिफाजत करेगा और कैसा महफूज रहेगा ये दीन। फरमाया सब कुछ मिट जाए लेकिन ये दीन नहीं मिट सकेगा, यहाँ तक कि जब दीन मिटेगा फिर क़यामत आ जाएगी, उसके बाद मजीद वक्त नहीं रहेगा। और क़यामत से पहले थोड़ी देर पहले तक जब तक दीन रहेगा उस वक्त में भी जो आदमी उठेगा और वो दीन पर अमल करना चाहेगा उसको ये दीन बिल्कुल इसी तरह ताजा मिलेगा अमल करने के लिए जिस तरह रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस और मुतहर जमाने में उसी तरह मिलेगा। इस दीन में कोई कमी नहीं आ सकती है, दीन को परवरदिगार ने गैर महसूस तरीके से खुफिया तरीके से महफूज करना है। मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, बहुत मुख्तसर तौर पर अगर कभी आपको ये इत्तेफाक हुआ, आप इस्लामी तारीख पढ़ी और आप पढ़े लिखे लोग यकीनन पढ़ी होगी, कभी इस पहलू से निगाह करें कि बसा औकात ऐसे हालात पेश आए तारीख में, हम ऐसे मोड़ पर खड़े हुए, हम ऐसे हालात से दो चार आए कि जाहिरी निगाहें ये सोचती थी कि अब इस दीन का चिराग गुल हो चुका है, अब ये सूरज डूबने वाला है, बस अब तो चंद दिनों की बात है, उसके बाद ज्यादा देर ये बात चलने वाली नहीं है। मेरे और आपका रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ ले जाते हैं, एक इर्तिदाद का फितना फैला, आप उस फितने से वाकिफ होंगे। एक दूसरा दौर आया, एक शख्स नबुव्वत का दावा लेकर के उठा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ ही बाद मुसैलमा कज़्ज़ाब, इतना जबरदस्त फितना उठा, इतना ताकतवर फितना उठा कि जो लोग तारीख पढ़ते हैं वो समझते होंगे कि ऐसा लगता था कि बस एक तूफान था जो भाई ले जा रहा था सबको, लेकिन कुछ नहीं हो सका। उसके बाद एक और फितना उठा, दो बड़ी ताकतें थी इस्लाम के मुकाबले में, एक पर्शियन एम्पायर एक रोमन एम्पायर, और दोनों बड़ी हासिदाना निगाहों से देख रही थी। जो लोग शिकस्त खुर्दा थे अरब की दुनिया के, उन्होंने उनको जाकर के भड़काया कि आप हमें सोए हुए हो, ये एक बड़ा तूफान उठा है, अगर इसका इलाज न किया गया तो ये तुम्हें भी बहा ले जाएगा। और तूफान आए, उसके बाद एक और तूफान आया, अकलियत का तूफान, फलासफा का तूफान, अजीब किस्म की दुनिया खड़ी हो गई, कलिमा पढ़ने के बावजूद इस्लाम के ऊपर एतराज, कुरान पर एतराज, हदीस पर एतराज। लेकिन जरा दूसरे पहलू से देखिए कि जितने फितने आते गए, हर फितने में हमको लगा कि शायद अब इस्लाम कमजोर होगा, मगर जितना तूफान आता गया उतना इस्लाम ज्यादा मजबूत होता चला गया। जितने फितने आए, तातारियों का फितना कौन नहीं जानता, कैसा फितना है। इकबाल ने कहा था, है आया मुनशे तातार के अफसाने से, पास ना मिल जाते हैं काबे को सरखाने से, ऐसी कसम खाई उस शख्स ने चंगेज ने हलफ खाने के, किसी एक शख्स को कलमा पढ़ने वाले को वाके नहीं छोड़ूंगा। लेकिन अल्लाह का निजाम अजीब था, अल्लाह ने उन्हीं को कलमा नसीब कर दिया, उन्हीं को ईमान नसीब कर दिया। एक साल पहले कसम खाई कि
मेरी मملکت में कोई कलमे वाला नहीं आना चाहिए, मगर दूसरे साल हालात ये थे, उसने कहा पूरी मملکت का चक्कर काटा जाए और देखा जाए कि कोई बेकीमत उमती नहीं बचा हुआ जिसको दावत न पहुंचे, जिसको हमारी तरफ से पैगाम ना पहुंचाओ। ऐसी जबरदस्त कौम जो ये इरादा करके उठी थी कि इस दीन को मिटा देंगे, परवरदिगार ने उसी को दीन के लिए कबूल किया और कितने सौ साल तक काबा के इमामत उनको मिल गई है। या नूर से तातार के अफसाने से पासवा मिल जाते हैं काबे को सरमखाने से। मैं करीब के जमाने में आपको लाता हूँ, ये जो करीब का जमाना गुजरा जिसमें गोरों की सियासत पूरी दुनिया पर छा गई और उन्होंने अपनी हवस का ऐसा शिकार बनाया पूरी दुनिया को कि पूरी दुनिया उस मादियात के अंदर लतपत है, वो खुद परेशान है, पूरी दुनिया परेशान है, लेकिन कुबड़ा चाहता है सारी दुनिया कुबड़ी हो जाए, सारी दुनिया परेशान हो जाए। जरा पीछे की तरफ चले, इस मुल्क में उससे पहले जब गोरों के कदम जमे तो दीन की हिफाजत के लिए हर इलाके का जो बड़ा आदमी होता था हुकूमत की तरफ से उसकी जिम्मेदारी थी कि लोगों को दीन सिखाए, दीनी इदारे कायम करे, दीनी मदरसे कायम करे, दीन की दावत का इंतजाम करे, दीन को फैलाने का इंतजाम करे। बाकायदा तौर पर उसका खर्चा और सब कुछ मुंतखब किया जाता था। जब गोरे आए उन्होंने सबसे पहले इसी सोच पर कुल्हाड़ा मारा, और आपको मालूम होगा जिन्होंने तारीख पढ़ी होगी एक एक दिन के अंदर कितने मदरसे मिसमार हुए, कितने मौलवियों को सूरी लगी। सिर्फ दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर अंग्रेजों की लिखी हुई तारीख में है कि अंग्रेजों के आने के वक्त में 1000 मदरसा था, लेकिन चंद सालों के बाद हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का मेहंदियान का वो मदरसा भी खत्म हो गया कि जिसने एक नई सोच दी थी उम्मत को। लोग समझे कि शायद आज दुनिया से दीन मिट जाएगा, लेकिन परवरदिगार का निजाम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, हमने इस कुरान को नाजिल किया, हमने इस दीन को भेजा, व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, और हम इसकी हिफाजत करने के लिए काफी हैं। कौन मिटा सकता है? وَيُخَوِّفُونَكَ مِنْ دُونِهِمْ, اے میرے محبوب آپ کو وہ دوسروں سے ڈراتے ہیں, أَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدًا, کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیوں نہیں کافی؟ کفیٰ بِاللَّهِ وَلِيًّا, اللہ ولی بننے کے لیے کافی, کفیٰ بِاللَّهِ وَكِيلًا, اللہ وکیل بننے کے لیے کافی, کفیٰ بِاللَّهِ شَهِيدًا, اللہ گواہ بننے کے لیے کافی, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, اور جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور جو اپنے مالک سے ڈرے پروردگار اس کے لیے روزی کا انتظام وہاں سے کرتا ہے جہاں اس کا وہم گمان بھی نہیں پہنچتا ہے۔ ایسے وقت میں علماء پریشان ہوئے, اس وقت کی جنگ ہم نے ہاری 1857 کی, اور شکست خوردہ یتیم واپس جو گھروں کو لوٹی, کیسے اسباب تھے, کیا حالات تھے, کیوں شکست کھائی, میں اس بحث کی طرف نہیں جاتا ہوں, لیکن اتنا بڑا واقعہ پیش آیا, اگر کسی اور قوم کے ساتھ پیش آتا اس قوم کا نام و نشان دنیا سے مٹ جاتا, لیکن ایک درویش خدا مست نے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر کے سوچ بنائی, اپنے چند ساتھیوں کو جوڑا کہ ملک تو چلا گیا مگر دین نہیں جانا چاہیے, اور پھر وہ نظام ناظم تعلیمات لارڈ میکالے نے جو اپنا فلسفہ پیش کیا تھا کہ میں ایک نظام تعلیم لا رہا ہوں جس کے تحت لوگ شکل و صورت کے اعتبار سے اور قوم و نسل کے اعتبار سے تو انڈین ہوں گے, لیکن اپنی سوچ کے اعتبار سے وہ عیسائیت قبول کر چکے ہوں گے, وہ برٹش اور وہاں کی سوچ والے لگیں گے۔ اس کے پاس کتنی بڑی طاقت تھی, یہ درویش درخت کے نیچے بیٹھ کر اس کا کیسے مقابلہ کر سکتا تھا اس طوفان کا؟ لیکن ان اللہ قدیر, اللہ طاقتور ہے۔ غزوہ بدر پیش آیا, عجیب انداز قرآن کریم نے اختیار کیا, اذن للذین یقاتلون انہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر, آج 14 سال کے بعد امام مظلوموں کو اجازت دی جاتی ہے کہ وہ ظالموں کا دانت توڑ دے۔ آدمی سوچتا ہے مظلوم پہلے ہی مارے کھا رہا ہے, وہ ظالم کو کیا کر سکتا ہے؟ وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ, اور جو اللہ تمہیں اجازت دے رہا ہے وہ مدد کرنے کی پوری طاقت رکھتا ہے۔
ये मदरसे की एक सोच बनी उस पेड़ के नीचे बैठ करके सिर्फ अल्लाह के भरोसे के ऊपर। और उससे पहले हुकूमत चंदा देती थी, हुकूमत चलाती थी। इस दुर्वेश ने 8 उसूल बनाए मदरसा चलाने के लिए। हमने दीन बचाने के लिए पूरे मुल्क के अंदर मदरसों का जाल बिछाना है। अब मुल्क चला गया, हुकूमत चली गई, हमें उससे गर्ज नहीं है, लेकिन दीन को हम बचाएंगे और बचाएंगे नहीं, दावत का काम और आगे बढ़ाएंगे और यही फकीराना जिंदगी से उसकी इब्तिदा करेंगे और सिर्फ अल्लाह की जात पर भरोसा। 8 उसूल बनाए। पहला उसूल के सिर्फ खुदा पर भरोसा होगा। दूसरा उसूल, हुकूमत के किबले बदलते रहते हैं, कैसा भी किबला है ये हुकूमत का मरहूने मिन्नत और मिन्नत कश नहीं होगा। और तीसरा उसूल, किसी मालदार के चंदे पर भी भरोसा नहीं किया जाएगा, गरीबी की तरफ देखा जाएगा और असल इसका भरोसा सिर्फ अल्लाह की जात के ऊपर होगा। बजाय लगता था कि ये दीवाने की मर है, बजाय लगता था कि ये कैसे दुर्वेश किस्म के लोग हैं, लेकिन कोई बता सकता है कोई दुनिया में ऐसी यूनिवर्सिटी कि जिसकी शाखें दुनिया के एक एक शहर के अंदर फैली हुई हुई, और शहर में नहीं बल्कि एक एक गांव के अंदर पहुंची हुई हुई इसी सोच के तहत। और फिर दुनिया ने देखा कि यकीनी तौर पर उन फकीराना जिंदगी से, इन फकीर इदारों से अल्लाह ने वो काम ले लिया कि आज इंसानों की निगाहें देख रही हैं कि पूरी दुनिया में अगर कोई दीन की रमक नजर आती है तो वो इन्हीं इदारों से जुड़ने वाले लोगों के दाएं बाएं नजर आती है, चाहे वो किसी पहलू से हो, लेकिन इन्हीं लोगों में दीन की रमक नजर आती है। और दीन ने जो तरक्की इस दौर में पाई, उतनी तरक्की किसी दौर में हुई नहीं। और मैं अपनी बात को समेट रहा हूँ, खत्म कर रहा हूँ। मैंने कहा मदरसा क्या है, ये इसी की एक निशानी थी। ऐसे हालात के अंदर दीन की किस तरह हिफाजत की जाए, अपने बच्चों को किस तरह दीन से जोड़ा जाए, किस तरह दीन को पिछली नस्ल से लेकर के अगली नस्ल तक पहुंचाया जाए। और ये सिर्फ कलमा पढ़ने वालों का दीन नहीं है, ये तो पूरी कायनात का दीन है। कुरान करीम कहता है सारी दुनिया के लोगों, रब सबका मुश्तरक है, ये रसूल भी सबके लिए है, ये किताब भी सबके लिए है, ये दीन सबके लिए है। उन सब तक ये दीन कैसे पहुंचे, अल्लाह ने मदारिस से वो काम ले लिया कि जो कोई बड़ी सी बड़ी हुकूमत नहीं कर सकती थी, कोई हुकूमत ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं बना सकती थी कि जिसकी शाखें इस तरह पूरी दुनिया के अंदर फैली हुई। और एक आखिरी बात कहकर के अपनी बात को समेटता हूँ। इसमें किसी का कमाल नहीं है, कोई कहे जी फलाम आदमी ने बड़ा कमाल दिखाया, ना। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। हमने ये दीन भेजा, हमने ये किताब भेजी, हम इसकी हिफाजत करेंगे। उसका एक अपना नमूना आपको सुनाता हूँ। इस दौर में हम किन हालात से दो चार हैं वो मुझसे ज्यादा बेहतर आप समझते हैं। हम लोग ना अखबार के, ना टीवी के, ना रेडियो के, सुबह हो तो दौड़ो नमाज पढ़ो, फिर सबक पढ़ाओ, फिर ये करो, फिर वो करो। आप लोगों से सुनते सुनते कुछ बातें सुनता रहता हूँ। कम से कम मजलूमियत की जो आखिरी सतह हो सकती है उसके ऊपर ईमान वाला खड़ा है। कम से कम 1450 साल में इस सतह पर ईमान वाला नहीं खड़ा हुआ था, लेकिन उस तमाम के बावजूद अल्लाह का दीन जिस तेजी के साथ आज फैल रहा है, उस तेजी के साथ 1450 साल में नहीं फैला था। इतनी तेजी के साथ, इतनी तेजी के साथ कि शैतान हरकत में है और वो परेशान है कि ये तो वही मंजर दोबारा नजर आ गया। अवलम यरौ अन्ना नातिल अर्ज़ा नंसुहा मिन अत्राफिहा अफहुमुल ग़ालिबून। ये तो इनके नीचे से हम जमीन सरका रहे हैं, क्या फिर भी वो समझते हैं कि वो ग़ालिब आ जाएंगे। अल्लाह इस तरह अपने दीन को फैला रहा है, ऐसे लोगों तक दीन पहुंच रहा है जिन तक जाहिरी तौर पर कोई नहीं जा रहा है, कोई उनको दावत नहीं दे रहा है, गैबी तरीके से उनके पास दीन पहुंचता है। मैं क्या कहना चाहता हूं, अल्लाह के दीन ने महफूज रहना है, अल्लाह के दीन ने फैलना है। बस मसला इतना है कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि हम पीछे रह जाए। मक्का के बड़े सरदार, बड़े खानदान के लोग, एक मौका आया हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में, हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु को वो मकाम मिला जो और लोगों को नहीं मिला। और ये एक मर्तबा नहीं, कई मर्तबा मिला। आपने देखा होगा अजान का हुक्म आया, किसी को भी दिया जा सकता था ये हुक्म, ये सआदत किसी को भी मिल सकती थी, मगर बिलाल हबशी को मिली, इसलिए कि कुर्बानियां वो दे चुके थे जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता था।
मक्का फतह हुआ, किसी को हुक्म मिल सकता था कि आज अल्लाह के घर के ऊपर अल्लाह का नाम बुलंद कर दो, मगर किसी और को इजाजत नहीं मिली। हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु को इसकी इजाजत मिली। और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के दौर में ये खानदान के बड़े लोग एक सफ में पीछे थे, हजरत बिलाल आगे थे। आपके करीबी रिश्तेदारों में से एक ने एतराज किया कि उमर आपने हमको पीछे किया और बिलाल को आगे किया, जो खानदानी अखबार से गुलाम थे। फरमाया तखल्लफ्तु मन खल्लफा उमर, मैंने उसको पीछे किया जो अपने किरदार की वजह से पीछे हुआ था, फिर खुदा ने भी उसको पीछे ही धक्का दे दिया। मेरे ईमानी भाइयों, जरूरत है आगे बढ़ने की। दीन किसी का मोहताज नहीं। ऐसा ना हो कि ऐसे लोगों को दीन नसीब हो जाए और अल्लाह उनसे काम ले ले जिनके लिए हमारा वहमो गुमान भी नहीं, और हम इसी सोच में रहे कि हम तो बड़े लोग हैं। आप इस पर भी जरा गौर कीजिएगा। कुरान करीम की तालीम, जाहिर सी बात है अल्लाह की बहुत बड़ी नियामत है। कितनी बड़ी नियामत है, एक आयत के ऊपर आप गौर करें। परवरदिगार ये कहना चाहता है कि इस कायनात के अंदर मैंने जितनी नियामतें दी, उन तमाम नियामतों में सबसे बड़ी नियामत कुरान करीम है। और ईमान वाला हो, कोई यानी कलिमा पढ़ने वाला हो या कलिमा न पढ़ने वाला हो, दोनों से अर्ज करता हूं। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अंदाज देखिए, अल्लाह ने पहले इंसान को पैदा किया, फिर उसको बोलना सिखाया, और जब उसको बोलना आया फिर अल्लाह की किताब नाजिल हुई। तो परवरदिगार की नियामतों में से सबसे बड़ी नियामत उसको कुरान करीम पढ़ने की, उसको समझने की, उस पर अमल करने की उसको तौफीक मिली। ये तीसरे दर्जे की बात थी, लेकिन कुरान करीम ने तरतीब बदली। क्यों? जो अहम चीज होती है उसको पहले बयान किया जाता है और जो गैर अहम होती है उसको बाद में बयान किया जाता है। बयान करना था कि हमने पहले इंसान को पैदा किया, फिर इंसान को हमने बोलना सिखाया, और फिर इंसानों में से हमने कुछ लोगों को कुरान की नियामत अता फरमाई, मगर तरतीब क्या रखी? अर्रहमान, बहुत रहम करने वाला तुम्हारा मालिक है, बेपनाह रहम करने वाला है, बेहद रहम करने वाला है। वो लफ्ज है जिसका दुनिया की किसी जबान में तर्जमा नहीं किया जा सकता है, इतनी मेहरबानी करता है। तो सवाल पैदा हुआ, उसने क्या मेहरबानी की? फरमाया अर्रहमान अल्लमल कुरान, सबसे बड़ा एहसान ये किया कि उसने कुरान सिखाया। देखिए ना, आज अगर कोई बंदा हमें मिल जाए, मुझे मेरी जिंदगी में मुझे एक बंदा मिला अब्दुल मुगनी नाम का, वो कहता था मैंने ये गजल डॉक्टर इकबाल साहब से खुद सुनी और अल्लामा साहब सुना रहे थे और मैंने उनसे सुनी और मैंने उनसे कहा कि आप इस पर क्या कहना चाहते हैं, आपका इससे मकसद क्या है? तो लोग कहेंगे वाह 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 वाह, वो क्या बात हुई। अरे अल्लाह का कलाम, अल्लाह फरमाता है जब मेरा बंदा मेरा कलाम पढ़ता है फइन्नहु युनाजीनी, तो वो मेरे साथ चुपके चुपके बातें करता है, मेरा कलाम पढ़ता है। इतनी बड़ी नियामत है कि कायनात में किसी को सारी दुनिया का बादशाह बना दिया जाए और उसके मुकाबले में एक शख्स को कुरान की नियामत मिले, दोनों बराबर नहीं हो सकते हैं, कहां बराबर हो जाएंगे? अल्लाह ने अपने महबूब को सूरह फातिहा दी, और ये उन बच्चों से भी मैं कहूंगा जिनकी दस्तार बंदी होनी है, जिनको ये नियामत मिली। अल्लाह ताला क्या कहता है, वलकद आतैना का सबअ मिनल मसानी वल कुरान अल अज़ीम। मेरे महबूब, मैंने आपको सूरह फातिहा दी, और खास तौर से पूरा ये तो सूरह फातिहा और बाकी आम पूरे पूरा कुरान करीम दिया, और जब आपको ये नियामत मिल गई तो आप क्या करें? फला तमुद्दना इलैका इला मा मत्ताना बिहि अज़वाजा मिन्हु ज़हरतल हयातिद दुनिया। मेरे महबूब, अब उस कमीनी दुनिया की तरफ निगाह पलट कर नहीं देखना जो हमने दुनियादारों को दी है, अपने महबूब बंदों को नहीं दी। इतनी बड़ी अल्लाह की नियामत है अर्रहमान, अल्लाह बहुत मेहरबान है। सबसे बड़ी मेहरबानी क्या की? अल्लमल कुरान, उसने कुरान सिखाया। उसके बाद खलकल इंसान, इंसान को पैदा किया। अल्लमहुल बयान, उसको बोलना सिखाया। मगर बहुत बड़ी नियामत जो अता की वो ये कि कुरान अता की। एक शख्स को पैदा होने की सआदत नसीब हुई, वो पैदा हुआ और फिर उसको बोलना भी आया, फिर अक्ल दानिश भी नसीब हुई,
हुई, इस दुनिया में वक्त भी गुजारा और उसके बावजूद कुरान की नियामत से महरूम होकर के मर गया। वो बदकिस्मत है जो सारी जिंदगी चश्मा शाही के पास रहा मगर प्यास प्यास करते करते मर गया, उसको पानी नसीब नहीं हुआ। कोई शख्स दुनिया में आए, मैं सबसे कहता हूँ, उसको कुरान पढ़ने की तौफीक ना हो, कुरान समझने की तौफीक ना हो, वो दुनिया से चला जाए, उससे बड़ा कोई कायनात में बदकिस्मत नहीं है। वो किताब जो कहती है, मैं नहीं तुमसे कहता हूँ कि जबरदस्ती मानो, आप कह दीजिए मेरी आखिरी एक रिक्वेस्ट इन्नमा अइज़ु लकुम, मैं तुम्हें आखिरी बात कहता हूँ, आखिरी नसीहत कहता हूँ, कुमु लिल्लाहि मसना व फुरादा थुम्मा ततफक्करू मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना। कभी तुम तन्हाई में इस कुरान को लेकर बैठते, कभी तुम मजमे में इस कुरान को लेकर के बैठते, फिर इसको पढ़ते और इस पर गौर करते, और जब भी पढ़ोगे गौर करोगे तो तुम इस नतीजे पर पहुंचोगे, मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना, ये पागलों की बातें नहीं है, इससे बड़ी कोई नियामत नहीं है। ये नियामत जब तकसीम होने लगी और ये कमजोर लोगों को मिल जाए और कुछ ऐसे लोग बाकी रह जाए कि जो जाहिरी तौर पर काफी बड़े लगते थे मगर वो इस नियामत से महरूम हो गए, तो दो में से एक बात है, या तो नियामत के वो मुस्तहिक नहीं रहे, अपनी कमजोरियों की वजह से वहां पहुंचे, क्या बस इनको महरूम कर दिया गया, धिक्कार दिया गया, या नऊज बिल्लाह उन्होंने ये समझा कि हम इतने बड़े हैं कि ये नियामत हमसे कमजोर है। अगर दूसरा पहलू है, सिर्फ एक बात अर्ज करता हूँ, मक्का के मुशरिकीन में से कुछ लोग ऐसे थे जो सिर्फ इसलिए इस दीन को नहीं मान रहे थे, वो कहते थे अगर इस दीन को मानेंगे तो हमें गरीबों के साथ बैठना पड़ेगा, हमें गुलामों के साथ बैठना पड़ेगा, हमें उन लोगों को अपने साथ दस्तरखान पर बिठाना पड़ेगा जिनके कब्रिस्तान से गुजर जाना हमारी शान की तोहीन है, इसलिए हम इस दीन को नहीं मानते। अल्लाह ने क्या जवाब दिया ऐसे लोगों का, फरमाया मेरे महबूब वस्बिर नफ्सका मअ अल्लज़ीना यद'ऊना रब्बहुम बिल ग़दाति वल अशी, मेरे महबूब आप इनकी मजलिस में नहीं जाना और मेरे गरीब बंदों को आप उठाए नहीं, बल्कि आप अपने अपने आप को गरीबों की मजलिस से चिपका करके रखना, और दूसरे मकाम पर डांट करके कल्ला इन्हा तज़किरा, फरमाया ये एक नसीहत है जिसका दिल चाहे वो बढ़ करके उठा ले। मेरे ईमानी भाइयों, दीन भी किसी का मोहताज नहीं, कुरान भी किसी का मोहताज नहीं, और हमारा मालिक कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद, कह दीजिए वो अकेला है अस्समद, इसलिए कि उसकी ही ये शान है कि सब उसके मोहताज हैं मगर वो किसी का मोहताज नहीं। अगर मोहताज हैं तो हम मोहताज हैं, हमको इसकी जरूरत है। इस मजलिस में आप गौर करें कि कहीं इस नियामत से हम तो नहीं महरूम हो रहे हैं, और जहां मदरसे बन जाएं, जिस मोहल्ले में बन जाएं, जिस इलाके में बन जाएं, वो अल्लाह की बहुत बड़ी नियामत भी है लेकिन इम्तिहान भी है कि अब क़यामत के दिन को ये नहीं कह सकता कि मुझे हालात नहीं बने कि मैं अल्लाह की किताब को सीखता, इसलिए कि मेरे यहाँ कोई इदारा नहीं था, इदारा मौजूद था, अगर नहीं सीखा इसका मतलब तुझसे बड़ा कोई बदकिस्मत नहीं था। अल्लाह मुझे भी और आपको भी समझने की तौफीक दे। मैंने कोशिश की थी बहुत मुख्तसर वक्त लू, अगर ज्यादा हो गया तो माफी की दरख्वास्त। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। फाऊजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. محترم بزرگ اور بھائیو، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے इंसानों पर इतने एहसानात हैं, इतने एहसानात हैं, इतने इनामात हैं कि जिनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला का खुद इरशाद है, वइन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि मेरे उन इनामात को, उन एहसानात को अगर मेरे बंदे शुमार करना चाहें तो शुमार नहीं कर सकते। तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बहुत इनामात हैं, बहुत एहसानात हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उन इनामात को करने के बाद में, एहसानात को करने के बाद में एहसान नहीं जितलाया अल्लाह तबारक व तआला ने।
लेकिन बहुत ही बड़ा सबसे बड़ा इनाम और एहसान अल्लाह तबारक व तआला ने जो किया अल्लाह ने अपने बंदों पर वो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजकर उनको महबूस फरमा कर किया। वहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमाया लकद मन अल्लाहु अलल मुमिनीन कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजकर हमने ईमान वालों पर एहसान किया। वहां एहसान जिताया, वहां एहसान की बात अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो भेजा गया है, मेरे पैगंबर को, मेरे नबी को जो भेजा है, उनको भेजकर मैंने ईमान वालों पर एहसान किया है। यहाँ एहसान की बात अल्लाह तबारक व तआला ने क्या है फरमाई, लेकिन दूसरे इनामात, दूसरे एहसानात जो हैं, उनमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कहीं ये नहीं कहा गया कि हमने ये एहसान किया, हमने ये एहसान किया अपने बंदों पर, हमने ये एहसान किया। यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बात आता है। अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मबऊस फरमाया तो उसके मकासिद भी बयान फरमाए कि हमने जो रसूल को भेजा है, उस अज़ीम-उश्शान रसूल को जो भेजा है, वो बड़े अहम तीन मकासिद के पेश नजर भेजे। एक ये कि वो अल्लाह तबारक व तआला की आयतों को पढ़ पढ़ कर लोगों को सुनाए, इस बात फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयात, कि वो रसूल अल्लाह की आयतों को पढ़ पढ़ कर क्या सुनाए। एक मकसद अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे जाने का ये बयान फरमाया, और दूसरा मकसद कि वो कुरान करीम की जो आयात हैं उनके मानी, उनके मतालिक, उनके रुमूज, उनमें क्या क्या असरार हैं, वो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को क्या है बताएं। ये दूसरा मकसद अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजे जाने का बयान फरमाया, और तीसरा मकसद अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे जाने का यह इरशाद फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को जाहिरी और बातनी गंदगियों से पाक साफ करें। जाहिरी गंदगियां भी होती हैं और बातनी, जैसे कुफर है, हसद है, बुग्ज है, अदावत है, कीना है, और सबसे बड़ी बीमारी क्या है, शिर्क वाली, कुफर वाली। अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों पर यह एहसान किया कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया, और उनका उनको भेजे जाने का एक मकसद ये भी है। तो तीन मकासिद के पेश नजर अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुने में मबऊस फरमाया कि पहला मकसद अल्लाह की आयतों को पढ़ पढ़ कर सुनाना, दूसरा मकसद उन आयत के मानी और मतालिक को बयान करना, और तीसरा मकसद उम्मत को, पूरी इंसानियत को जाहिर और बातनी गंदगी से पाक साफ करना। यह अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने का मकासिद बयान फरमाए हैं कि इन तीन मकासिद की पेश नजर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया, और इस पर अल्लाह तबारक व तआला ने एहसान भी कि हमने ईमान वालों पर एहसान किया है जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की हिदायत के लिए, इंसानियत की हिदायत के लिए नसीहतें बयान फरमाई हैं। मैं एक मुख्तसर सी हदीस आपके सामने पेश करूंगा, इतने में हजरत मुफ्ती साहब तशरीफ ले आएंगे, हजरत तशरीफ ले आएंगे, हजरत की बात सुनिए। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, पांच नसीहतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन याखुज़ अन्नी हाउलाए कलिमात फयअमल बिहिन्न औ युअल्लिम मन यअमल बिहिन्न, कि कौन मुझसे ये बातें, ये कलिमात लेगा, फिर वो खुद उन पर अमल करे, या उन लोगों को सिखा दे जो इन पर क्या अमल करे, या किसी दूसरे को सिखा दे कि जिन बातों पर क्या क्या अमल करे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं कुल्तु अना या रसूल अल्लाह, तो फरमाते हैं कि मैंने अर्ज किया अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इन बातों को, इन कलिमात को आपसे लेने के लिए तैयार। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं फअखذ بيدي, मेरे हाथ से पकड़ा, फअखذ خمسًا, और पांच बातें शुमार फरमाई, पांच बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने فقال اتق المعارض تكون اعمد الناس, के हराम चीज
चीजों से बचते रहो, हराम चीजों से बचने वाले बन जाओ तो तुम सबसे बड़े आदमी बन जाओ। सबसे बड़ा आदमी बनना चाहते हो तो जितनी भी हराम चीजें हैं उनसे अपने आप को क्या बचाने वाले बन जाओ। मिसाल के तौर पर नमाज ना पढ़ना ये क्या हराम है, तो एक आदमी नमाज पढ़ रहा है तो ऐसी सूरत में हराम से क्या कर बच रहा है। ज़कात ना देना ये हराम है, और एक आदमी ज़कात दे रहा है तो हराम से अपने आप को क्या कर रहा है, बचा रहा है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई पहली बात इत्तकिल महारिम, तुम हराम चीजों से बचने वाले बन जाओ तकुन अअबदन नास, तो लोगों में सबसे बड़े आदमी बन जाओ। इत्तकिल महारिम तकुन अअबदन नास। दूसरी बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई वर्ज़ बिमा कसम अल्लाह लक, अल्लाह के पैसे पर तुम राजी हो जाओ। तकुन अग़ना नास, तो लोगों में सबसे बड़े मालदार बन जाओ। अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए मुकर्रर कर दिया है, तुम्हें जो दे दिया है उस पर राजी हो जाओ, उस पर करार इख्तियार कर लो, ऐसी सूरत में तुम सबसे बड़े मालदार बन जाओ। वल्ज़ा बिमा कसम अल्लाह लक, अल्लाह के फैसले पर राजी हो जाओ। एक आदमी वो है कि जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसको जितना मिला है उसका राजी है, उस पे करार किए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह का जो मेरे पास है। और एक आदमी वो है जिसके पास ज्यादा है लेकिन उसके बावजूद क्या परेशान है, और कैसे आ जाए और कैसे आ जाए और कैसे आ जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरे हदीस में उसके मुताल्लिक इरशाद फरमाया कि वो शख्स जिसके पास माल और दौलत हो लेकिन और की तलाश में लगा हुआ है और इसी फिक्र में लगा हुआ है, तो उस आदमी की मिसाल ऐसी है कि जैसे वो शख्स जो खा रहा है खाता जा रहा है खाता जा रहा है उसका पेट भरता नहीं है, तो उसकी मिसाल ऐसी है। यानी अल्लाह के फैसले पर आदमी को क्या हो जाना चाहिए, राजी हो जाना चाहिए, और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो उसके लिए हो गया है उस पर क्या राजी हो जाए, उस पर करार इख्तियार कर ले, तो ऐसी सूरत में सबसे बड़ा मालदार बन जाए। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लैसल गुना अन कसरतिल अर्ज वलकिन अल गुना मिनन नफ्स, के माल और दौलत की कसरत से मालदारी नहीं आती, असल मालदारी तो दिल की बेनियाजी है कि दिल का इससे गुना आदमी के पास जितना उस पर क्या हो जाए राजी हो जाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सही मालदारी तो ये है। तो दूसरी बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाई वर्ज़ बिमा कसम अल्लाह लक, अल्लाह के फैसले पर राजी हो जाओ तकुन अग़ना नास, तुम लोगों में सबसे बड़े मालदार बन जाओ। और तीसरी बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई वा अहसिन इला जारिक तकुन मुमिना, अपने पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करने लग जाओ, उसके साथ हुस्न सलूक से पेश आओ, ऐसी सूरत में तुम पक्के मोमिन बन जाओ, तुम मोमिन बन जाओ। पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक अच्छा बर्ताव करने वाले आदमी को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा आदमी क्या है मोमिन। और चौथी बात इरशाद फरमाई वाहिब लिन्नास मा तुहिब लिनफ्सिक, कि तुम अपने लिए जो चीज पसंद करते हो अपने भाई के लिए भी पसंद करने वाले बन जाओ, तो ऐसी सूरत में तकुन मुस्लिमा तुम मुसलमान बन जाओ। चौथी नसीहत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाई, चौथी नसीहत ये थी कि जो अपने लिए पसंद करते हो अपने भाई के लिए पसंद करने वाले बन जाओ, ऐसी सूरत में तुम मुसलमान बन जाओ। जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ला युमिन अहदुकुम हत्ता युहिब्ब ली अखीही मा युहिब्बु लिनफ्सिह, कि तुम में से किसी भी आदमी का ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक कि वो जो अपने लिए पसंद करता है वो अपने भाई के लिए पसंद करने वाला ना बने। और पांचवी बात इरशाद फरमाई वला तकसुर ज़िक्र, ज्यादा मत हंसना, फैन कसरत ज़िक्र तुमीतुल क़ल्ब, इसलिए कि ज्यादा हंसना ये दिल को मुर्दा कर देता है, ज्यादा हंसना ये दिल को मुर्दा कर देता है। फलयज़्कु क़लीलन वलयब्कु कसीरा, अल्लाह का इरशाद है कि लोगों कम हंसो ज्यादा रो। और एक दूसरे हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लो तअलमून मा अअलमून लज़हिकतुम क़लीलन वलबकीतुम कसीरा, औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अगर वो बातें जो मैं जानता हूं तुम्हें मालूम हो जाए तुम वो सारी बातें जान लो, लज़हिकतुम क़लीलन तो बहुत कम हंसना कर दो, वलबकीतुम कसीरा और बहुत ज्यादा रो, तुम रो
रोते ही रहो और बहुत ही थोड़ा क्या है हंसो, अगर वो सारी बात वो तमाम मालूम तुम्हारे तक आ जाए जो मैं जानता हूँ तो उसका नतीजा यह होगा कि तुम रोते ही रहो और कभी कभी क्या करो। तो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये बात इरशाद फरमाई, उन्होंने कहा मैं कलिमात को इन बातों को लेने के लिए तैयार हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांच बातें इरशाद फरमाई यानी पूरी उम्मत को पांच बातों की नसीहत फरमाई कि ये वाली चीज है आराम से बचने वाले बन जाओ तो ऐसी सूरत में सबसे बड़े आबिद बन जाओगे, अल्लाह फैसले पर राजी हो जाओ तो ऐसी सूरत में सबसे बड़े मालदार बन जाओगे, अपने पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करने वाले बन जाओ तो मोमिन हो जाओगे, और जो अपने लिए पसंद करते हो वही अपने भाई के लिए पसंद करने वाले बन जाओ तो ऐसी सूरत में तुम मुस्लिम बन जाओगे, और ज्यादा मत हंसना इसलिए कि ज्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है। अल्लाह की तौफीक अता फरमाए। अक्वाम जहां में है रकाबत तो इसी से, तस्खीर है मकसूद तिजारत तो इसी से, खाली है सदाकत से सियासत तो इसी से, कमजोर का घर होता है गारत तो इसी से, अक्वाम में मखलूक के खुदा बढ़ती है इससे, कौमियत इस्लाम की जड़ कटती है इससे।